Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Astaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا أشد حبا لله صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اسٹیج پر جلوہ افروز معزز محترم قابل قدر علماء کرام عزیز طلباء معزز سامعین پردہ نشین خواتین آج کی اس محفل کا عنوان ناظم ادارہ کی جانب سے رجوع الی اللہ کی اہمیت کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر آنا چاہیے اللہ سے محبت کرنا چاہیے اس کی فرما برداری اور اطاعت پر آنا چاہیے اس عنوان سے کچھ باتیں آپ حضرات کے سامنے اپنے ہی اکابر کی انہی کے حوالے سے اس نیت سے عرض کرنا مقصود ہے کہ اللہ کی محبت بولنے والے کو بھی نصیب ہو جائے سننے والوں کو بھی نصیب ہو جائے قرآن مجید کی آیت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں والذین آمنوا اشد حبا للہ جو لوگ ایمان والے ہیں وہ اللہ سے بہت ٹوٹ کر محبت کرتے ہیں بہت زیادہ محبت کرنے والے ایمان والے ہوتے ہیں اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کی صفات بیان فرمائی کہ جو بندہ کامل مومن ہوتا ہے وہ اللہ سے سچی محبت بھی کرتا ہے ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آدمی کامل مومن بھی ہے اور اللہ کی محبت اس کے دل میں نہیں ہے یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے اگر کوئی اپنے آپ کو سچا اور پکا مسلمان کہتا ہے اور اللہ کی محبت اس کے دل میں نہ ہو محبت ہونے کا مطلب کیا ہے محبت ہونے کا مطلب یہ ہے کہ محبوب جو چاہتا ہے اس کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے تیار ہو جائے اب اگر زندگی محبوب کی مرضی کے مطابق نہیں ہے اور دعوے چاہے کتنے بھی ہوں کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں تو وہ سچا اور پکا مسلمان نہیں ہو سکتا کامل مومن ہونے کے لیے انسان کو اللہ تعالیٰ نے جو اعضاء عطا کیے ہیں ان اعضاء کا صحیح استعمال ضروری ہے اسے مثال سے سمجھیں اللہ نے آنکھیں دی ہیں دیکھنے کے لیے اگر آنکھیں ہیں پھر بھی نہیں دیکھ رہا ہے تو وہ بے وقوف انسان ہے کہ آنکھیں ملنے کے بعد بھی نہیں دیکھ رہا ہے آنکھیں ہیں دیکھ رہا ہے لیکن غلط چیزیں دیکھ رہا ہے تو وہ گنہگار انسان ہے آنکھوں کا استعمال تو کر رہا ہے لیکن غلط کر رہا ہے کان ہیں لیکن نہیں سن رہا ہے تو وہ بیوقوف انسان ہے کہ کان ہونے کے باوجود بھی نہیں سن رہے ہو سن رہا ہے لیکن غلط سن رہا ہے تو وہ گنہگار انسان ہے کہ غلط سن رہے ہو کانوں کا صحیح استعمال نہیں کر رہے ہو زبان ہے بولنا چاہیے گونگے بنے بیٹھے ہو یہ نادانی ہے بول رہے ہو لیکن غلط بول رہے ہو بری باتیں بول رہے ہو تو گنہگار ہو استعمال تو ہو رہا ہے زبان کا لیکن غلط استعمال ہو رہا ہے نتیجہ کیا نکلا آنکھ کا کام ہے صحیح دیکھنا
कानों का काम है सही सुनना, ज़ुबान का काम है सही बोलना, हाथ पैर का काम है सही तरफ चलना। ऐसे ही अल्लाह ने एक दिल हर इंसान को दिया है, उस दिल का भी काम है मोहब्बत करना। अब अगर इंसान के सीने में दिल है लेकिन मोहब्बत नहीं है, मोहब्बत है लेकिन गलत मोहब्बत है, लड़कियों की मोहब्बत है, लड़कों की मोहब्बत है, बॉयफ्रेंड बना रही है, गर्लफ्रेंड बना रहा है, दोस्तियां हैं, शादी से पहले भी गलत ताल्लुकात हैं, शादी के बाद भी गलत ताल्लुकात हैं, ताल्लुकात जिस्मानी तौर पर कायम करने के असबाब नहीं हैं, तो फिर मोबाइल के ज़रिए से ख्वाहिश पूरी की जा रही है, रात की तन्हाइयों में गंदी तस्वीरों को सीने से लगा के सो रहा है, तकिए पे सर रखते ही स्क्रीन पर गंदी और बेहयाई के फ़ोटोज़ और वीडियोस आ जाते हैं, तो मतलब ये हुआ कि दिल मोहब्बत करता है लेकिन गलत चीज़ों से मोहब्बत में लगा हुआ है। ज़मीन से मोहब्बत है, औलाद से मोहब्बत है, जायदाद से मोहब्बत है, दुनिया की हर चीज़ से मोहब्बत है। नहीं है तो किससे नहीं है? सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से मोहब्बत नहीं है। ये कैसे कहा जाएगा कि भाई अल्लाह की ज़ात से मोहब्बत नहीं है? कौन मुसलमान इनकार कर सकता है कि हमें अल्लाह से मोहब्बत नहीं है? उसकी अलामत बुज़ुर्गों ने यह फरमाई है कि आपकी ज़िंदगी और हमारी ज़िंदगी गुजारने का जो तरीक़ा है वो तरीक़ा महबूब की मर्ज़ी और मंशा के मुताबिक है या मंशा के ख़िलाफ़ है। महबूब की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ गुजार रहे हो तो फिर ये तुम्हारे ज़िंदगी में अल्लाह की मोहब्बत नहीं है। उसकी मिसाल, आदमी लड़का लड़की जवान होने के बाद शादी होती है। हमारे समाज में जो शादियां हो रही हैं उस शादी में कितने रसूमात पाए जाते हैं, मंगनी से लेकर लड़की को देखने आने से लेकर रुख्सती होने के बाद, फिर पांच जुमागियों के बाद, फिर डिलीवरी और हमल करार पाने के बाद, पहली डिलीवरी तक और डिलीवरी के बाद चिल्ला गुज़रने के बाद तक के जो रसूमात हैं, इन तमाम रसूमात में किसकी मर्ज़ी चल रही है? मुंह दिखाई की रस्म कौन सी हदीस से है? गोद भराई की रस्म कौन सी हदीस से है? सांचक और पौमेस की रस्म कौन सी हदीस से है? जुलवे और जुमागी की रस्म कौन सी हदीस से है? पहली डिलीवरी मायके में होना और माँ बाप, लड़की के माँ बाप ही खर्चा बर्दाश्त करना, लड़के वाले नहीं करना, कौन सी शरीयत में है? निकाह का खाना मुतालबे के साथ खाना कौन सी शरीयत में है? इस पूरे प्रोसेस में, निकाह के मामले में, इंसान खुदा की तालीमात पर नहीं चल रहा है। इसीलिए हमारे मुल्क के बड़े बुज़ुर्ग हज़रत मौलाना हकीम कलीमुल्लाह साहब दामत बरकातहुम ने फरमाया कि आज का मुसलमान शादी करता है तो भंगी को भी बुला लेगा, चमार को भी बुला लेगा, दलित को भी बुला लेगा, झाड़ू मारने वाले को भी बुला लेगा, बर्तन धोने वाले को भी बुला लेगा, हर एक को खुश करना चाहेगा। ज़ुबान हाल से वो ये कहेगा कि मेरी शादी में हर शख्स आ सकता है लेकिन मेरी शादी में अल्लाह और उसका रसूल नहीं आ सकते हैं, उनका तरीक़ा नहीं आ सकता, उनकी तालीम और उनकी सुन्नत नहीं आ सकती। एक बार होती है ज़िंदगी में, इस वास्ते अपनी मर्ज़ी से करेंगे, खुदा की मर्ज़ी नहीं चलेगी। सोचना ये चाहिए, शादी के काबिल भी अल्लाह ने बनाया है, अपनी मर्ज़ी से शादी के काबिल नहीं बने हो, अल्लाह चाहते तो किन्नर बना देते, शादी के लायक ही नहीं रहते। कितने वो हैं जो शादी के लायक होने के बावजूद भी लड़की नहीं मिल रही है, शादी के लायक होने के बावजूद भी लड़के नहीं मिल रहे हैं। 35 साल की उम्र को पहुंच रहा है जवान, लड़का भी लड़की भी, लेकिन कोई रिश्ता नहीं आ रहा है। अल्लाह ने इस काबिल बनाया कि शादी हो सके, रिश्ता मिल सके, उसी शादी में उसी अल्लाह की नाफरमानी, पूरी 100% नाफरमानी के साथ कर रहा है।
काजी साहब को निकाह पढ़ाने के लिए बुला लेगा, मुफ्ती साहब को बुला लेगा फॉर्मेलिटीज़ पूरी करने के लिए। शादी का दिन भी मस्जिद की सीढ़ियों तक रहेगा, मस्जिद की सीढ़ियाँ उतरने के बाद शादी का दिन भी निकल जाएगा। यानी काजी साहब आना, मस्जिद में निकाह होना, ईजाब कबूल होना, ये सारी चीज़ें मस्जिद की हद तक फॉर्मेलिटीज़ पूरी करने के लिए हैं। शादी की ये फॉर्मेलिटीज़ पूरी होने के बाद सीढ़ियाँ उतरते हुए चेहरे सर से टोपी उतार देता है, सेहरा पहन लेता है और मसनूई पगड़ी पहन लेता है रेडीमेड आई हुई, और वहाँ से भेष बदल कर अब पूरा मुआशरे के दीन पे आ जाता है, समाज के दीन पे आ जाता है। 6 महीने नहीं गुजरते हैं शादी के बाद खुला तलाक के मसाइल, 6 महीने नहीं गुजरते कोर्ट कचहरी के मसाइल, 1 साल नहीं गुजरता बीवी महिला मंडल आबाद कर रही है, 2 साल नहीं गुजरते डोरी केस हो रहा है। क्या वजह से? शादी में सब रहे लेकिन अल्लाह और उसका रसूल नहीं रहा, और जब वो नहीं रहा तो ज़िंदगी कभी भी सुकून से नहीं गुज़र सकती। शादी होती है सुकून की खातिर, खाना आबादी की खातिर, खाना बर्बादी की खातिर नहीं है। घर आबादी की खातिर शादी होती है, घर बर्बादी की खातिर शादी नहीं होती। कितने लोग हैं शादी से खुश हैं, कितने लोग हैं शादी के बाद आपसी झगड़ों में नहीं मुब्तला हैं। उलमा ने लिखा है, इस वक्त अल्लाह वालों को देखना चाहते हो, वलियों की करामतें देखना चाहते हो, वलियों की करामतों में से करामत ये भी है कि अगर आपकी अपनी बेगम से शादी के बाद से झगड़े ना होते हों आप अपनी जगह पर वली हैं। खैरुकुम खैरुकुम लियाहली वाना खैरुकुम लियाहली, तुम में सबसे अच्छा इंसान वो है जो घरवाली के साथ अच्छा रहे। और ये सनद और सर्टिफिकेट नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है। अच्छा इंसान मैं आपको बोलूं, अच्छा इंसान आप मुझे बोलें, दोस्त एक दोस्त को अच्छा इंसान बोले, दोस्तियों की बुनियाद पर किसी को अच्छा बोलें, आपकी नज़र में एक शख्स अच्छा है दूसरे की नज़र में वही शख्स बुरा है। आपका दोस्त होने की वजह से उसे आपने अच्छा कहा है, दूसरे का दुश्मन होने की वजह से वो दूसरे उसे बुरा कह रहा है। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसके बारे में गवाही दे दें कि अच्छा इंसान वो है मुआशरती लिहाज से, सोसाइटी और घरबारी और घरेलू ज़िंदगी अच्छा गुजारने के लिहाज से, मार्केट के लिहाज से नहीं। ये खैरुकुम खैरुकुम लियाहली वाली हदीस घरेलू ज़िंदगी में अच्छा इंसान होने की सर्टिफिकेट। बाज़ार की ज़िंदगी में भी अच्छा इंसान होना ज़रूरी नहीं है। एक शख्स ऐसा हो सकता है मियाँ बीवी बच्चे सब बड़े मज़े में हैं, झगड़े नहीं हो रहे हैं, लेकिन यही शख्स मार्केट में आने के बाद झगड़ रहा है, यहाँ मार्केट में आने के बाद लूट के खा रहा है, झूठ और धोखा दे के खा रहा है। वो झूठ धोखा सब किस वास्ते है? बीवी बच्चों को अच्छा रखने के वास्ते है। तो घर की ज़िंदगी में एक बंदा अच्छा हो जाए, मार्केट की ज़िंदगी में एक बंदा अच्छा हो जाए, दोनों एक साथ जमा हो जाएं, ये ज़रूरी नहीं है। बहुत से लोगों की घरेलू ज़िंदगी अच्छी है मार्केट की ज़िंदगी ख़राब है, मार्केट की ज़िंदगी अच्छी है घरेलू ज़िंदगी ख़राब है। चबूतरे आबाद हैं, कट्टे आबाद हैं, होटल आबाद है, बीड़ी सिगरेट तंबाकू नशा सब आबाद है, घर बर्बाद है, दोस्तों में बहुत अच्छा है, फैमिली में बहुत ख़राब है। तो अल्लाह ताला ने जो दिल इंसान को दिया है, आंखें देखती हैं, कान सुनते हैं, जुबान बोलती है, ऐसे दिल का भी तो कुछ काम है। तो दिल का काम है अल्लाह से मोहब्बत करना, और अल्लाह ताला दिल दिए ही इस वास्ते कि इंसान अल्लाह से मोहब्बत करे और माँ सिवल्ला से मोहब्बत ना करे। और शुरू में बता दिया गया है मोहब्बत का मतलब ये है कि अपनी ज़िंदगी मर्ज़ी मौला पर गुज़रे, अल्लाह क्या चाहते हैं उस पर गुज़रे। हम और आप जो यहाँ पर बैठे हैं कौन से मुसलमान को नहीं मालूम अल्लाह ये चाहते हैं कि मुसलमान के चेहरे पे सुन्नत हो, नहीं मालूम कौन सा मुसलमान है खातून जो बैठी हैं, अल्लाह ये चाहते हैं कि मैं पर्दे की ज़िंदगी गुजारूँ, अल्लाह ये चाहते हैं कि मैं दूसरे की भलाई चाहूँ, कौन से मुसलमान को नहीं मालूम है। तो अब अगर मेरे अंदर वो चीज़ पैदा नहीं हो रही है, अल्लाह ये चाहते हैं कि मैं हलाल खाऊं हराम ना खाऊं,
अल्लाह ये चाहते हैं कि मैं दूसरे का हक अदा करूं, अपने हक के लिए झगड़ा ना करूं, अपना हक छोड़ दूं, माफ़ कर दूं, लेकिन दूसरे को उसका हक दे दूं। ये अल्लाह की चाहत है, मर्ज़ी है। मेरी ज़िंदगी में अल्लाह की वो चाहतें नहीं हैं तो मैं अभी कामिल मुसलमान हो ही नहीं सका हूं। और अल्लाह के जितने वादे नुसरत के, कामयाबी के, मुसलमानों की तरक्की के, वो सारे के सारे कामिल मुसलमानों के साथ है, नाकिस मुसलमानों के साथ नहीं है। आधा कुरान मजीद में अल्लाह ने क्या फ़रमाया, अफतुमिनून बिबादिल किताबी व तकफुरून बिबाद, फमा जज़ाउ मन यफ़अलु ज़ालिका मिनकुम इल्ला खिज़्युन फिल हयातिद दुनिया। किताबुल्लाह कुरान मजीद के चंद आयतों को मानते हो यानी उस पर अमल करते हो, और कुरान की चंद बातों पर अमल नहीं करते, यानी कुरान के एक हिस्से को माना और एक हिस्से को अमली तौर पर नहीं माना, तो ऐसे बंदे का बदला क्या होगा। फमा जज़ाउ मन यफ़अलु ज़ालिका मिनकुम इल्ला खिज़्युन फिद दुनिया, दुनिया की ज़िंदगी में ज़िल्लत से गुजारना पड़ेगा और आखिरत का अज़ाब तो है ही। तो इस आयत से मालूम हुआ कामिल मुसलमानों के साथ नुसरत इलाही होती है। आधा खुदा का बना, आधा शैतान का बना, उसके साथ नुसरत नहीं होती है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने मुसलमानों की जो सिफात बयान फरमाई हैं उनमें से अल्लाह ये फरमाते हैं एक आयत में, इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह ताला नेक काम करने वालों से मोहब्बत फरमाते हैं। क्या मालूम हुआ, इंसान के अंदर नेक काम करने की सिफत होना ये अल्लाह की पसंदीदा सिफत है। एक जगह अल्लाह फरमाते हैं वयुहिब्बुल मुत्तकीन, इन अल्लाह ताला तक्वा, बच कर चलने वाले, डर कर चलने वालों से अल्लाह मोहब्बत फरमाते हैं। इसकी मिसाल ऐसी है कि अगर छोटा बच्चा है वो रास्ता चलने की ताकत नहीं रखता, बाप ने उसका हाथ पकड़ा, उंगली पकड़ी और उसे साथ लेके चला रहा है, तो उस मौके पर अगर सामने कोई नाला आया, गड्ढा आया, कोई भी पत्थर आया, तो ये उंगली पकड़ के चलने वाले छोटे बच्चे को बाप फौरन दोनों हाथों से उठा लेता है, नाला पार करा के फिर छोड़ता है। पत्थर आया तो या तो पत्थर को हटाएगा या बच्चे को हटा के ले जाता ताकि रास्ते की तकलीफ़ों से बचे। क्यों? बच्चा अपने हाथ को ले जाने वाले बाप या अपने सरपरस्त के गाइड के हाथ में दे दिया है कि आप मुझे लेके चलें। अब वो अपनी जिम्मेदारी से इसे बचा बचा के ले जाता है, रास्ते की तकलीफ़ों से बचाता है। ऐसे ही जब बंदा अपने आप को अल्लाह के हवाले करके चलता है, दुनिया में आने वाली मुसीबतें जब आती हैं तो अल्लाह इसे हटा लेते हैं या मुसीबत को हटा के सेफ साइड से अल्लाह इसे लेके चलते हैं। कब? जब तक बंदा किसी के ताबे होके चलेगा। और जब यह सोचेगा कि मैं चल सकता हूँ, मैं मेरी ज़िंदगी जी सकता हूँ, मुझे अकल दिया है अल्लाह ने, मैं अपनी मनमानी से जी सकता हूँ, तो फिर जो हालात आए खुद फेस कर लो। फिर अल्लाह को क्यों बोलते हो कि अल्लाह हमारे साथ ऐसा कर रहा है, हमारे साथ ऐसा नहीं हो रहा है? तुमने खुद ज़िम्मेदारी ले रखी है कि जो आएगा मैं देख लूँगा, मैं संभाल लूँगा। संभालने वाले के ताबे खुद को नहीं किया है। तीसरी बात अल्लाह फरमाते हैं, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन, अल्लाह ताला तौबा करके, ताबा यतूबू के माने आते हैं लौट कर आना, चले गए अल्लाह से दूर, वापस लौट के आना। गुनाह जब इंसान करता है तो अल्लाह से दूर चला जाता है और नेकियां करता है तो अल्लाह से करीब होता है। तो अल्लाह फरमाते हैं गुनाहों के ज़रिए तुम दूर चले गए हो, वापस लौट कर आने की कोशिश करते हो, तो इस गुनहगार के वापस लौटने को अल्लाह बहुत पसंद फरमाते हैं। चौथी आयत में अल्लाह फरमाते हैं वयुहिब्बुल मुतताहिरीन, अल्लाह पाक साफ रहने वालों को पसंद करते हैं। पाकी सफाई चाहे जिस्मानी हो, जाहिरी हो, पाकी सफाई दाखिली और बातिनी, अंदर से पाक होना। तो पहली सिफत अल्लाह ने क्या पसंद की मुसलमानों में? नेकी करने का जज्बा होना। दूसरा, तकवा और डर के चलने का जज्बा होना। तीसरा, गुनाह हो गया तो वापस लौट कर तौबा, माफ़ी मांग के आने का जज्बा होना। चौथी चीज़ है ख़ुद को पाक साफ ज़ाहिरी और बातिनी लिहाज से करने की फ़िक्र होना। ये सिफात अल्लाह ताला बंदे में पसंद फरमाते हैं। चुनांचे इन सिफात के तहत में अल्लाह ने चाहे बंदा काला हो, गोरा हो, नाटा हो, दुबला हो, मोटा हो,
अरब का हो, अजम का हो, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला खूबसूरती के किस मेयार पे पहुँचेंगे। हबशा के काले कलोटे ग़ुलाम थे, लेकिन वो चार सिफात जो अल्लाह पसंद फरमाते हैं वो उस काले कलोटे ग़ुलाम में भी आ गए, तो अल्लाह ताला ने वो मकाम नसीब कर दिया कि फ़तेह मक्का के मौके पर काबतुल्ला पे चढ़ के अज़ान दे रहा है। अल्लाह ने वो मकाम नसीब कर दिया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी की नकील पकड़ के जन्नत में जा रहा है। अल्लाह ने वो मकाम दे दिया कि जन्नत में हज़रत बिलाल के कदमों की आहट नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना रहा है। उनके सूरत और शक्ल की वजह से नहीं, हसब और नसब की वजह से नहीं, ख़ानदान और दौलत की वजह से नहीं है, उन सिफात हमीदा की वजह से जो अल्लाह चाहते हैं। चुनांचे उलमा ने लिखा है, अल्लाह ताला बंदे से अपनी मोहब्बत इतना चाहते हैं कि उसकी मोहब्बत में कोई भी दखल देने वाला आ जाए तो अल्लाह फिर उसे एक्सेप्ट नहीं करते, पार्टनरशिप अल्लाह गवारा नहीं करते हैं। चुनांचे कुरान मजीद में अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया मुखातब होकर, दरअसल उम्मत को बताना था, लैन अशरकत लयहबतन अमलुक, ए नबी आप अगर शिर्क करेंगे तो आपके भी आमाल अकारत हो जाएंगे। ये किससे कहा जा रहा है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, जिनके बारे में 100% यकीन है सूरज मशरिक़ से निकलने के बजाय मगरिब से निकल सकता है, एक दिन होगा, लेकिन नबी से कभी शिर्क हो जाए ऐसा हो ही नहीं सकता है। ज़मीन नीचे है, आसमान ऊपर है, अगर हमें कोई ये बताए कि ज़मीन ऊपर हो गई आसमान नीचे हो गया, हम ये तस्लीम करने तैयार हैं, लेकिन नबी से शिर्क हो गया ये तस्लीम करने तैयार नहीं हो सकते। वैसी पाकीज़ा ज़ात से अल्लाह ये फरमाते हैं, ऐ मोहम्मद आपसे भी अगर शिर्क हो गया तो सारी नेकियां बर्बाद हो जाएंगी। वजह क्या है? शिर्क कहते हैं अल्लाह को एक मानने के अलावा दूसरे को भी अल्लाह मान लेना, तो ये पार्टनरशिप वाली ज़िंदगी अल्लाह नहीं चाहते हैं, तो खालिस मोहब्बत में रुकावट पैदा कर देता है ये शिर्क वाला अमल। तो अल्लाह ने शिर्क के बारे में फरमाया, इन्नल्लाह यग़फिरु मा दून ज़ालिक लिमन यशा, अल्लाह ताला शिर्क के अलावा जिसको चाहे, मुशरिक के अलावा जिसको चाहे बख्श सकते हैं, लेकिन शिर्क को अल्लाह ताला माफ़ नहीं करेंगे। उसकी मोहब्बत में रुकावट का ज़रिया है। अल्लाह ताला अपने बंदों से फरमाते हैं, अगर मेरी तरफ़ वापस लौट के आना है तो उसके लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों वाली ज़िंदगी गुजारना है। कुरान में अल्लाह फरमाते हैं, इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी, अल्लाह से मोहब्बत और अल्लाह के पास वापस आना चाहते हो तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जैसी ज़िंदगी गुजारना सोचो। आज मुसलमान, अमेरिका ने एक ड्रेस लॉन्च किया, फटे हुए जींस पैंट आ रहे हैं वो पहनने के लिए तैयार, फटे हुए निक्कर आ रहे हैं वो पहनने के लिए तैयार, औरतें पहनने वाले टी शर्ट भी फटे हुए आ रहे हैं वो भी औरतें फैशन के तौर पे पहन रही हैं। किसी ने बहुत चुपते आवाज़ में ये समझाया कि एक लड़की ने फटा हुआ टी शर्ट पहनी, तो एक साहब ने पूछा कि भाई ये फटा हुआ टी शर्ट क्यों पहने हो, तो कहने ये फैशन है। तो फिर उस नौजवान ने कहा, तुम अगर फटा हुआ पहन लो तो फैशन है, हम अगर तुम्हारा टी शर्ट फाड़ दें तो पुलिस स्टेशन है। तुम फटा हुआ पहन ले तो फैशन है, हम अगर फाड़ दें तो फिर पुलिस स्टेशन है। फटा हुआ जब फैशन है तो तुम चाहे फटा हुआ पहनो चाहे हम फाड़ दें, दोनों फैशन होना चाहिए। इस्लाम ये तालीम देता है कि तुम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों वाला लिबास अपनाओ, उससे अल्लाह ताला आप ये देखें, मैं पुलिस को पहचानूंगा उसके पुलिस ड्रेस से, वकील को पहचानूंगा उसके वकालत के ड्रेस से, मैं पायलट को पहचानूंगा उसके अपने ड्रेस से। हर इंसान अपने हुलिये से पहचाना जाता है कि ये पुलिस है, ये डॉक्टर है, ये लायर है, ये जज है, इंसान अपने ड्रेस से पहचाना जाता है। और अगर वो ड्रेस उतार दिया जाए, सिविल ड्रेस में आ जाए, तो फिर पता ही नहीं चलता कि इंसान कौन से शोबे का है।
ऐसे ही अल्लाह ने मुसलमानों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक ड्रेस दिया है। तुम इस ड्रेस में पहचाने जाओगे अल्लाह के पास से कि ये मुसलमान है। और मुसलमान ये कहता है कि ड्रेस में क्या रखा है, दिल में होना चाहिए। ड्रेस में क्या रखा है, दिल में होना चाहिए। हम ये कहते हैं, आप ये बताओ, इंसान को बीमारी जब अंदर से आती है तो बाहर उसके असरात आना शुरू होते हैं। पहले से बाहर असरात शुरू हो गए फिर अंदर बीमारी शुरू भी, ऐसा नहीं होता। मिसाल के तौर पर आदमी का जिस्म गर्म होना शुरू हो गया, बुखार आ गया, तो आप में से जो पढ़े लिखे लोग हैं, बुखार बीमारी है या बीमारी की अलामत है? बुखार बीमारी है या बीमारी की अलामत है? डॉक्टर ये कहते हैं बुखार बीमारी नहीं है, बीमारी की अलामत है। जिस्म गर्म हो जाना मतलब यह है कि अंदर कुछ खराबी पाई, खराब हो गया है सिस्टम। इस वास्ते जिस्म गर्म होकर दिखा रहा है कि अंदर से कोई सिस्टम खराब हो गया, उसका इलाज करो। अब गोलियां जो दी जाती हैं, ऊपर जो जिस्म गर्म हो गया है उस जिस्म के गर्म होने को ठंडा करने के लिए डॉक्टर गोली देता है, या अंदर जो बीमारी है उसे ख़त्म करने के लिए डॉक्टर गोली देता है? ऊपर से जिस्म गर्म हो गया है तो फिर ठंडा पानी डाल लो, फ्रिज में जाके बैठ जाओ, एसी में जाके बैठ जाओ, ऊपर का जिस्म ठंडा हो जाएगा। लेकिन बुखार की हालत में ठंड से बचता है आदमी, एसी से बचता है आदमी, जबकि जिस्म गर्म है तो इसको ठंडा करना चाहिए। मालूम हुआ जिस्म का गर्म होना ये बीमारी नहीं है, ये बीमारी की अलामत है। बीमारी अंदर है, गोली उसके लिए दी जा रही है। ऐसे ही बिल्कुल ऊपर का जो लिबास उतर गया है, ये ऊपर का लिबास का उतर जाना ये बीमारी नहीं है, बीमारी सोच और दिल में पैदा हो गई है, उसका असर जाहिर हो रहा है जिस्म पर। और दिल में क्या बीमारी पैदा हो गई कि ये सुन्नत वाला लिबास पहनना ज़रूरी है क्या, हम ऐसा फैशन वाला लिबास नहीं पहन सकते क्या, लोग जिधर जा रहे हैं हमें उधर जाना चाहिए, फैशन जो चल रहा है हमें वो करना चाहिए, ये जो दिमाग ख़राब हुआ है उस खराबी का असर जिस्म पर जाहिर हो रहा है। उसकी दूसरी मिसाल, आप एक सेब लें, ऊपर से वो सेब दाग धब्बे वाला या सड़ने के बाद काला माइल दिख रहा है, तो ये ऊपर सेब की अलामत देखकर कि काला माइल दाग दिख रहा है सेब पर, आप मार्केट में वो सेब ख़रीदने के लिए गए, उठाकर देखा कि तीन तरफ से सही है, एक तरफ से उस पर दाग दिख रहा है, तो आप उसे क्या बोलेंगे कि ये सेब ख़राब है? क्या देख के बोला आपने? छिलके के अंदर क्या खराबी है वो देख के बोला, या छिलके पर जो दाग दिख रहा है वो दाग देख के बोला? छिलके पे जो दाग दिख रहा है वो दाग देख के बोला कि अंदर ख़राब है? पता चला ऊपर का दाग बताता है कि अंदर ख़राबी है, इस वास्ते उसे ख़रीदने तैयार नहीं होते। तभी ग्राहक को ताजिर क्या कहता है, नहीं साहब अच्छा है, मैं काट के दिखाऊँगा आपको, ये ऊपर से बस धब्बा, फिर भी क्या बोलेंगे, नहीं साहब मुझे नहीं चाहिए, दूसरा वाला दे दो। जबकि ताजिर बोल रहा है कि मैं काट के दिखाऊंगा, अंदर अच्छा है, सिर्फ ऊपर से धब्बा दिख रहा है, तो भी हम खरीदने तैयार नहीं होते। नहीं, ऊपर धब्बा है, अंदर ख़राब होगा, इस वास्ते मैं लेने तैयार नहीं हूँ। पता चला जिस्म का बिगाड़, जाहिर का बिगाड़ ये बताता है कि अंदर बिगाड़ आया है, तभी ये जाहिर बिगड़ा हुआ है। मुसलमान नशा कर रहा है, शराब पी रहा है, गांजा कर रहा है, तंबाकू खा रहा है, बीड़ी सिगरेट मामूल है, नामुनासिब ताल्लुकात हैं, नशई बनते जा रहा है, ये सब बुराइयां जो जाहिर की हैं अंदर के बिगाड़ की वजह से है। मुझे कौन पूछने वाला है, मुझे कौन बोलने वाला है, मेरा कौन हिसाब लेने वाला है, क्या होता देख लेंगे। ये जो सोच का बिगाड़ है वो बिगाड़ जिस्म पे जाहिर हो रहा है। तो अल्लाह ताला मोटी मिसाल से फरमाते हैं कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो, मोहब्बत तो दिल का काम है, दिल किसी से कुछ चाहने लगे उसे मोहब्बत कहते हैं। एक साहब ने बड़ा अच्छा समझाया मोहब्बत को, मैं आपको चाहूं ये मोहब्बत की अलामत नहीं है, मोहब्बत की अलामत यह है कि मैं आपके सिवा किसी को ना चाहूं। मैं अल्लाह को चाहूं ये मोहब्बत की अलामत नहीं है, मैं अल्लाह के सिवा किसी को ना चाहूं ये मोहब्बत की अलामत है। अल्लाह के सिवा को भी हम चाहने लगे हैं
तो फिर वहाँ हम मोहब्बत में कामिल नहीं हैं। उसकी छोटी सी मिसाल है, कोई अगर ये कहे अपनी बीवी से, जब बीवी ने पूछा कि आप मुझसे मोहब्बत करते हैं, तो शोहर ने कहा हाँ मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ। बीवी ने दूसरा सवाल किया क्या आप मुझी से मोहब्बत करते हैं, तो शोहर ने जवाब दिया तुमसे भी मोहब्बत करता हूँ, तुमसे भी मोहब्बत करता हूँ। तो अक्लमंद बीवी नहीं पूछेगी मुझसे भी मोहब्बत का क्या मतलब, और किसी और से मोहब्बत कर रहे हैं आप। वहाँ मोहब्बत जताने के लिए और अपनी सच्चाई बताने के लिए आपको कहना पड़ेगा नहीं आपसे ही करता हूँ, आपके अलावा मेरी ज़िंदगी में कोई नहीं है, तब आपकी रात खैरियत से गुजरेगी, वरना खैरियत कब्रिस्तान में रहेगी। तो ये क्या मतलब हुआ कि एक बीवी के सामने भी अपनी मोहब्बत जताने और बताने के लिए ताकीद लाना पड़ता है कि आपसे ही करता हूँ, आपके अलावा किसी से नहीं करता। अल्लाह बंदे को 5 नमाजों में हर रकात में यही फरमाते हैं इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, तुझी से मांगते हैं तेरी ही इबादत करते हैं, ये बता के दिखाओ रियल लाइफ में। वहाँ हरगिज नहीं चलेगा तुझसे भी मोहब्बत करते हैं, ये नहीं चलेगा, वहाँ यही चलेगा कि तुझी से मोहब्बत करते हैं। तो दिल का काम है मोहब्बत करना, लेकिन अल्लाह फरमाते हैं ये दिल का काम कब जाहिर होगा, जब तुम्हारा हुलिया, तुम्हारा रहन सहन, तुम्हारी ज़िंदगी नबी की सुन्नतों के मुताबिक गुजरेगी, तो हम समझेंगे कि अंदर दिल में मोहब्बत है, तभी ये लाइफ चेंज जो हो रही है ये उस दिल की मोहब्बत की वजह से है। उसकी मिसाल आज के नौजवानों को देखें, कटिंग कैसी करा रहा है, ऐसी कटिंग कराता है कि किसी घास चरने वाले जानवर ने साइड से चरा है और बीज का छोड़ दिया है। ये क्यों कर रहा है, वजह ये है उसने किसी को देखा कि वो एक फैशन है, वो उसे पसंद आया, वो उस हीरो को मोहब्बत किया, चाहा, उसका फैन बना, उसे लाइक किया, फिर उसके बाद जाहिर हुआ उसके सर के बालों पर कि मैं उसे चाहता हूँ, उसके जैसे ही मेरे भी वैसे हैं। कोई लड़की चोटी डाले बगैर, हिजाब और निकाब पहने बगैर, खुले बाल रखकर, ओढ़नी और दुपट्टा ओढ़े बगैर बाजार में निकल रही है या कॉलेज जा रही है, तो क्यों कर रही है, उसने फला फिल्म में किसी हीरोइन को देखा जो उसे पसंद आई और उसका वो एक्शन पसंद आया, तो अब वो उसे अपनाने लगी कि मैं उसकी फ़ैन हूँ, उसके जैसा मैं कर रही हूँ। वो पर्दे पे कर रही है, वो रील में कर रही है और ये रियल में कर रही है, वो रील में कर रही है पैसे की खातिर और ये रियल में कर रही है फैशन की खातिर। वो रील में कर रही है पैसा मिलेगा उसको, रियल लाइफ उसकी वैसी नहीं है जैसा दिखाया जा रहा है पर्दे में, लेकिन देखने वाले समझ रहे हैं कि उनकी रियल लाइफ भी वैसे ही है जैसे रील में दिखाया जा रहा है, पर्दे पे जैसा दिखाया जा रहा है, जमीन ग्राउंड लेवल पर भी वैसे ही है, ये सोचकर उसने अपनाया। तो ये अपनाना दरअसल मोहब्बत की अलामत है कि तुम जिससे चाहते हो उसके जैसा बनने की कोशिश करते हो। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं महबूब के साथ मोहब्बत करने के सिलसिले में, दुनिया में अल्लाह ताला ने इंसान को बनाने के बाद अल्लाह जितनी नेमतें इंसान को नवाजा है उनमें से खुद अल्लाह से बढ़कर कोई नेमत दुनिया में नहीं है। हम समझते हैं कि मुझे आँख दिया, कान दिया, ज़ुबान दिया, जिस्म दिया, अकल दिमाग दिया, ये सब अल्लाह की नेमतें हैं। जीने के लिए घर दिया, माँ बाप दिया, ये सब अल्लाह की नेमतें हैं। इन तमाम नेमतों में सबसे बड़ी नेमत खुद अल्लाह की ज़ात भी है, उससे बड़ी नेमत इंसान के लिए कोई नहीं है। और हम क्या करते हैं, दुआओं में दुनिया की हर नेमत मांगते हैं लेकिन सबसे बड़ी नेमत खुदा है उसे नहीं मांगते हैं। और सबसे अजीम दुआ, सबसे बड़ी दुआ ये है, दुआ में अल्लाह से अल्लाह ही को मांगा जाए, अल्लाह से अल्लाह ही को मांगा जाए और ये कहा जाए अल्लाह मुझे, मैंने दुनिया की हर नेमत तुझसे मांगी है, अब मांगता हूँ कि तू मुझे मिल जा। खुदा से खुदा को मांगना,
खुदा से खुदा को मांगना ये सबसे बड़ी नेमत है, क्योंकि वो नेमत अगर छूट जाए तो फिर दुनिया की सारी नेमतें भी अगर मिल जाएंगी फिर भी इंसान नाकाम है। किसी शायर ने उसे कहा, लिकुल शैइन इज़ा फारक़तहु इबदुन वलैसा लिल्लाह इन फारक़ता मिन्हु इबदुन, कि अगर तुमने दुनिया की कोई भी नेमत छोड़ दी उसका बदल अल्लाह ने रखा है। मिसाल के तौर पर तलाक हो गया, बीवी चली गई, दूसरी बीवी अल्लाह ने रखी है। खुला हो गया, शोहर ज़िंदगी से निकल गया, दूसरे रिश्ते का, दूसरे निकाह का अल्लाह ने प्रोसेस रखा है, शोहर दूसरा मिल जाएगा। एक बच्चा वफात पा गया, अल्लाह दूसरे ही बच्चे की नेमत से नवाज देगा। एक बिज़नेस चला गया, दूसरा बिज़नेस मिल जाएगा। एक निवाला छिन गया, दूसरा खाना अल्लाह नसीब कर देंगे। लेकिन अगर ज़िंदगी में अल्लाह ज़िंदगी से चला गया फिर दूसरे अल्लाह को तुम नहीं ला सकते हो, दूसरे खुदा को नहीं ला सकते हो। इस वास्ते सबसे बड़ा गम इंसान को अपनी ज़िंदगी से अल्लाह के चले जाने का होना चाहिए। उस सिलसिले में हम देखें, मैं जिस हालत में हूँ इस वक्त, मैं और आप जैसे बैठे हुए हैं, जिस चेहरे के साथ बैठे हुए हैं, जिस सोच और नीयत के साथ बैठे हुए हैं, क्या अल्लाह मुझे अभी जो देख रहे हैं वो देखते हुए मुझे पसंद करेंगे इस हालत में? मैंने रात कैसे गुजारी, तन्हाई कैसे गुजारी, कितने लोगों का कर्ज़ा लूट के बैठा हूँ, कितने लोगों की ज़मीनें जायदाद कब्जे करके बैठा हूँ, कितने लोगों को टाइम पर वापस काम करके देना, कर्ज़ा लौटाना धोखा दे के बैठा हूँ, कितने लोगों से झूठ बोल के बैठा हूँ, कितने लोगों से लड़ाई करके बैठा हूँ, कितने लोगों की दिलों में नफ़रत और कीना ले के बैठा हूँ, कितने लोगों की ऐब जोई की नीयत से बैठा हूँ, इसके अंदर क्या गलती है, ये क्या कर रहा है, वो क्या बोल रहा है, वो क्या कर रहा है, ये तमाम बुराइयाँ जो मेरे दिल दिमाग में चल रही हैं उसके साथ अल्लाह ताला मेरा स्कैन करके मुझे अल्लाह एक्सेप्ट करने के लिए तैयार होंगे? अल्लाह तो दूर की बात, मेरी जो खलवतें हैं, तन्हाइयाँ हैं, वो तन्हाइयों का अगर स्कैनिंग करके किसी के सामने मेरे गुनाहों की रिपोर्ट पेश की जाए तो उन गुनाहों की रिपोर्ट के साथ दुनिया का कौन सा बंदा मुझे एक्सेप्ट करेगा? छोटी सी मिसाल, सबके घर में बाथरूम है। अब तो वो ज़माना भी नहीं रहा कि लोग लोटा लेके जंगल जाएं खजाए हाजत के लिए। अगर अपने ही घर के बाथरूम में जाने के बाद जहाँ बैठकर आदमी ज़रूरत से फारिग होता है, आसपास में वहाँ पर गंदगी पड़ी हुई है, गंदगी और गलाजत फैली हुई है, तो कौन सा शरीफ इंसान है उसी हालत में वैसे ही बैठ के फारिग होके आ जाए, दो लोटे पानी मार के साफ़ करके फिर ना बैठे? थोड़ी भी शराफत जिसके अंदर है, दो तीन लोटे पहले पानी बहाएगा, फिर उसके उस जगह को जो कि गंदगी ऑलरेडी, और आप भी वहाँ पर कोई बिस्तर बिछा के सोने नहीं गए हैं, और नौज़ बिल्ला वहाँ पर ज़िक्र करने नहीं गए हैं, वहाँ पर गंदगी ही करने गए हैं, फिर भी क्या चाहेंगे कि पहले उस थोड़ी बहुत ज़ाहिर से जो गंदगी दिख रही है उसे साफ़ कर दूँ, उसके बाद मैं वहाँ पर बैठ के गंदगी से फारिग होके आऊँ? तो एक इंसान गंदा है, सरापा, गंदगी की जगह पे जा रहा है, गंदगी करने जा रहा है, फिर भी दिखने वाली गंदगी पसंद नहीं करता है, तो फिर अल्लाह इस दिल में औरतों की मोहब्बत, दुनिया की मोहब्बत, ज़मीन की मोहब्बत, इससे दुश्मनी, उससे नफ़रत, इसका कीना, उसका कर्ज़ा, उसकी जायदाद, उसका धोखा, ये सारी गिलाज़तों का दरबार लेके बैठा है दिल के अंदर, और फिर कह रहा है अल्लाह तू मुझे अपनी मोहब्बत दे दे। उस घटिया पैखाने में जाकर गिलाजत करने के लिए तैयार नहीं है, इस घटिया दिल में जहाँ पर सारी गिलाजतें भरी हुई हैं, और अल्लाह से कहता है कि अल्लाह तू मेरे दिल में समा जा, अपनी मोहब्बत दे दे, अपनी मारिफत दे दे। तो अल्लाह भी यही कहेंगे, जैसे दो लोटे पानी बहा के उस बाथरूम को पहले साफ़ करते हो, कम अज़ कम दो लोटे इस दिल पर भी बहा लो कि यहाँ गंदगियाँ पहले से दूर हो जाएँ। आपके घर में लड़की देखने के लिए मेहमान आ रहे हैं तो लड़की वाले क्या करेंगे, भाई लड़के वाले आ रहे हैं, सोफ़ा सही करो, घर झाड़ो, गली झाड़ो, खुशबू लगाओ, पर्दे लटकाओ, बर्तन धो के साफ़ रखो, बाहर से पहले आने वाले मेहमान के लिए कुछ नज़म कर लो,
ताकि आने वाला मेहमान जिधर भी देखेगा अच्छा मंज़र नज़र आए, देखने में अच्छा लगे। कोई कपड़ा यहाँ लटका है, कोई लुंगी वहाँ लटकी हुई है, कोई दुपट्टा वहाँ पर पड़ा हुआ है, अच्छा नहीं लगेगा जब आने वाला देखेगा। तो एक लड़की का रिश्ता जोड़ने के लिए जो मेहमान आ रहा है उसको ये दिखाना चाहते हैं कि आप जिधर मंज़र उठाओ, हाथ नज़र उठा के देखो, आपको अच्छा ही नज़र आएगा। तो अल्लाह ताला को अपनी दुनिया में, अपने दिल में बुलाना चाह रहे हैं, और अल्लाह जिधर नज़र उठाएं उधर गुनाह ही गुनाह है। इसका कर्जा लेके बैठा है, उसकी ज़मीन लेके बैठा है, उससे लड़ाई झगड़ा है, उससे रिश्ते तोड़ के बैठा है, अल्लाह जिधर भी नज़र उठाएंगे उधर गुनाह ही गुनाह नज़र आ रहे हैं, फिर अल्लाह ताला दिल में बसेंगे कैसे? गुनाह छोड़े बगैर अल्लाह की मोहब्बत नहीं मिलती, अल्लाह की मोहब्बत के बगैर इंसानों की मोहब्बत भी नहीं मिलती है। सच्ची मोहब्बत नहीं मिलती, मतलब परस्ती की दुनिया तो सबके पास है। उसे किसी ने अच्छा समझाया कि किसी ने मछली से पूछा कि तू कौन है, तो मछली ने कहा कि मैं फिश हूँ और तू सेल्फिश है। तो सेल्फिश तो बहुत हैं, मतलब की दुनिया में चाहने वाले बहुत मिल जाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस में फरमाया, उक्रिमर रजुल मखाफत शर्रिही, 15 अलामतें क़ियामत की बयान फरमाई, और इसमें से एक फरमाया कि मोहब्बत का सलाम ख़त्म हो जाएगा, मतलब का सलाम शुरू हो जाएगा। अब देख लें, जो हमारे एक दूसरे को नवाबी सलाम, आधा झुककर रुकू में जाके जो सलाम हो रहा है आजकल, ये तमाम रुकू के सलाम, सजदों के सलाम, ये सब मोहब्बत के नहीं हैं, मतलब के हैं। मतलब चाहे प्रेजेंट हो, मतलब चाहे फ्यूचर में हो, चाहे इस वक्त मुझे काम निकालना है, ये आगे ये बंदा काम आ सकता है, बाहर सूरत इसे रुकू में जाके सलाम करना पड़ेगा। ये सलाम मोहब्बत के नहीं हैं, मतलब के हैं। अल्लाह ताला से मोहब्बत करने की इंसान को दो बड़ी बड़ी वजूहात हैं कि हमें अल्लाह से मोहब्बत टूट के करना चाहिए। पहली वजह क्या है? अल्लाह की नेमतों को गिनना चाहोगे तो नहीं गिन सकोगे। क्या फरमाया कि कितने भी इंसान मिलकर बारिश के कतरे गिनना चाहें, दरख्त के पत्ते गिनना चाहें, समंदर के कतरे गिनना चाहें, आसमान के सितारे गिनना चाहें, आज तक कोई साइंस ऐसा पैदा नहीं हो सका जो बारिश के कतरे गिन सके, समंदर के कतरे गिन सके, दरख्त के पत्ते गिन सके, आसमान के सितारे गिन सके, ज़मीन के ज़र्रात गिन सके। अगर कोई टेक्नोलॉजी और साइंस ऐसा फ्यूचर में पैदा भी हो जाए, ऐसी कोई टेक्नोलॉजी लॉन्च भी हो जाए कि आसमान के सितारे गिन ले, तो भी वो कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन अल्लाह की नेमतों को फिर भी इंसान नहीं गिन सकता है, क्योंकि जब अल्लाह ने खुद फरमा दिया ला तुहसूहा, तुम उसे गिन ही नहीं सकते, तो फिर कोई टेक्नोलॉजी ऐसा पैदा ही नहीं हो सकती जो अल्लाह की तमाम नेमतों को गिन ले। इस वास्ते कि जो टेक्नोलॉजी पैदा होगी जो अल्लाह की नेमतों को गिन सकेगी, वो टेक्नोलॉजी भी तो एक नेमत है, फिर उसके पुर्जों को गिनना पड़ेगा। वो गिनते गिनते ख़त्म हो गए, तो गिनने के लिए जो दिमाग अल्लाह ने दिया, ये दिमाग भी तो अल्लाह की नेमत है, तो वे किसको गिनोगे आखिर? तो अल्लाह ने इतनी नेमतें दी हैं कि हम उसे गिन ही नहीं सकते, उसके बावजूद भी अल्लाह ताला फरमाते हैं ये सारी नेमतें जो मैं तुम्हें दिया हूँ, जो गिन नहीं सकते हो, क्या फरमाते हैं? मताउन कलील, ये मेरे लिए बहुत थोड़ा है। इन सारी नेमतों को देख के अल्लाह फरमाते हैं मेरे लिए बहुत थोड़ा है। क्यों बहुत थोड़ा है? इस वास्ते कि मैं अपने बंदे से मोहब्बत करता हूँ, और जिससे अल्लाह जब बंदे से मोहब्बत करता है, मोहब्बत जिससे होती है उसके लिए हम कितना भी बड़ा गिफ्ट ले जाके पेश करें, फिर भी कहते हैं कि मैं तुम्हें इससे और अच्छा देना चाह रहा था, लेकिन फिलवक्त ये है, मैं ये पेश कर रहा हूँ। चाहने वाला अपने महबूब की खिदमत में जो गिफ्ट पेश करता है उसे छोटा समझता है, थोड़ा समझता है। अल्लाह बंदे से मोहब्बत करते हैं, इतनी नेमतें दिया कि बंदा गिन नहीं सकता, फिर भी अल्लाह ये फरमाते हैं मता उन कलील, मैं बहुत थोड़ा दिया हूँ तुम्हें। तो एक तरफ से प्यार शुरू है, अल्लाह चाहते हैं बंदे को, वन साइड लव शुरू हो चुका है। एक तरफ से अल्लाह बंदे को चाहना शुरू हो चुके हैं, तभी नेमतों से नवाज रहे, और नेमतें देने के बाद ये फरमाते हैं कि मैं बहुत थोड़ा दिया हूँ, तू मेरा महबूब है, मैं तुझे चाहता हूँ, इसलिए जो भी दिया हूँ मेरे हिसाब से तो वो थोड़ा है।
तो अब बंदे की भी ज़िम्मेदारी है, जब अल्लाह मोहब्बत में सब नवाज रहे हैं तो मेरी भी ज़िम्मेदारी बनती है कि मैं अल्लाह से मोहब्बत करूँ। और दूसरी वजह यह है अल्लाह को चाहने की कि अल्लाह ताला फ़ालुल लिमा युरीद है, जो चाहते हैं वो करते हैं। अब अगर 5 साल के लिए 1/3 वोटों से जीतने वाला लीडर कुछ ऑफ़र कर देता है कि आपकी सड़क बना देंगे, नाला बना देंगे, कब्रिस्तान बना देंगे, आबादी से ज़्यादा कब्रिस्तान आबाद कर देंगे, ये सारे अगर ऑफ़र करता है तो उसे लोग चाहने वाले, फैन बनने वाले, उसकी तालियां बजाने वाले, उसके पीछे चलने वाले, उसके दिए हुए बोतल और शराब पे नाचने वाले बन जाते हैं। और अल्लाह ताला 5 साल की खातिर नहीं, ज़िंदगी भर के लिए जो चाहे वो कर सकता है। ये नाला बनाने के, रोड बनाने के लिए, अमाउंट सैंक्शन करने के लिए भी 10 लोगों की साइन लेना पड़ेगा, काबीना में रखना पड़ेगा, उसके बाद आएगा और वहाँ से 1 करोड़ रुपए निकलेंगे खजाने से, तो रोड पर पहुँचते पहुँचते वो 1 करोड़ जाकर 1,000 बन जाएंगे। बीच में उसकी जो ज़कात निकलेगी, उसका जो सदक़े फितर निकलेगा, उसकी जो कुर्बानी होगी, और कुर्बानी में जो 3 हिस्से बटेंगे, वो सारा सारा यहाँ पहुँचते पहुँचते 1,000 रुपये में होगा। अगली बारिश में फिर वो सड़क ख़राब हो जाएगी। उसके बावजूद भी बंदा इतनी चाहत, इतनी मोहब्बत, इतना फ़ैन कि अपने उस लीडर के ख़िलाफ़ सुनना नहीं चाहता, गलती देखना नहीं चाहता। तो अल्लाह ताला की ज़ात तो फ़ालुल लिमा युरीद है। बारिश बरसाने के लिए किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं, बच्चे पैदा करने के लिए किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं, मौत देने के लिए किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं। लोग प्लानिंग करते करते थक गए, हम दो, हमारे दो बच्चे, दो ही अच्छे, बोलते बोलते थक गए, लेकिन दुनिया की आबादी कम नहीं हो रही है। जब वो बढ़ाना चाहे तो कोई उसे कम ही नहीं कर सकता। मजबूरन अब नॉन मुस्लिम लीडरों को भी कहना पड़ रहा है कि हमारी आबादी घट रही है, आप बढ़ाने की कोशिश करो। कई ममालिक ऐसे हैं, कई कंट्री ऐसे हैं, इटाली के बारे में आप उठा के पढ़ लीजिए, इटाली की रिपोर्ट यह है, इसराइल की रिपोर्ट उठा के पढ़ लीजिए, जालिम दहशतगर्द दुनिया का सबसे बड़ा, लिखा है उसकी हिस्ट्री में इसराइल की, कि वहाँ पर यहूदी औरतों को ये ऑफ़र दिया जाता है कि जितने बच्चे पैदा करोगे उस पर तुम्हें हुकूमत डिलीवरी का पूरा ख़र्चा देगी, और डिलीवरी होने तक जो भी ट्रीटमेंट होगा वो भी करेगी, 2 साल तक दूध पिलाने का जो भी खर्च होगा वो सारा हुकूमत करेगी, शर्त यह है कि आप बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा पैदा करते जाओ। आपकी पड़ोस की रियासत आंध्रा का जो CM है वो कह रहा है हमारी आबादी घट रही है, बच्चे ज़्यादा पैदा करो। तमिलनाडु का CM स्टालिन ये कह रहा है कि हमारी आबादी घट रही है, बच्चे ज़्यादा पैदा करते जाओ। 3 दिन पहले तेलंगाना के अखबार में आया कि तेलंगाना की भी आबादी काबिले तशवीशनाक है, आबादी बढ़ाते जाओ। शुरू में क्या नारे लगाए, हम दो, हमारे दो, बच्चे दो ही अच्छे, अब जो भी दिख रहे हैं वो सब कच्चे कच्चे दिख रहे हैं, कोई भी पक्का नहीं दिख रहा है, कोई भी इंसान का बच्चा नहीं दिख रहा है। पता चला हम ये कहते हैं कि वो बच्चे दो ही अच्छे, लेकिन 10-12 हो जाएं तो उसमें 2 अच्छे निकल ही जाएंगे, 5-6 बच्चे हो जाएंगे तो उसमें 2 अच्छे निकल ही जाएंगे, 2 ही निकले और वो 2 भी ख़राब निकले तो फिर अच्छे कहाँ से निकलेंगे। और वही हाल हो रहा है जो सोच रहे हैं कि दो ही अच्छे, एक अमरीका चला गया, एक लंदन चला गया, माँ बाप को ओल्ड एज होम भेज दिया, एक ससुराल के यहाँ चला गया, शादी करके लाए थे लड़के की बहू को लाए थे घर, क्या पता था कि वो घर जमाई था, बहू आने के बजाय बहू आया, बेटा गई, बहू आई नहीं, बहू आया, बेटा गई, ससुराल कहाँ हो गया, माँ बाप अकेले पड़ गए। फ़ालुल लिमा युरीद, जो चाहते हैं वो करते हैं। तो जो ऐसी ताकत वाला है उससे मोहब्बत करना इंसान का फरीज़ा है, कि हम किसी कमज़ोर को नहीं चाह रहे हैं, सबसे बड़े ताकतवर को चाह रहे हैं। अगर उसे नहीं चाहोगे तो आप बताएं, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम तूफ़ान जब आया, बेटे को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, क्या अल्लाह चाहे तो नहीं बचा सकते थे?
नबी चाह रहा है बचाना, बेटे को बचाना नबी चाह रहा है, अल्लाह नहीं चाह रहे हैं, नहीं बचेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा अबू तालिब की वफात पर चाचा से जाके कहते हैं, कान में कलिमा कह दो, अगर कौम के सामने शर्मिंदा होने का डर है, शर्म भी नहीं रहेगी, शर्मिंदगी भी नहीं होगी, मैं गवाही दे दूंगा कयामत में कि मेरे कान में चचा ने कलिमा पढ़ा था, तो भी नसीब नहीं हो रहा है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाह रहे हैं कि कलिमा नसीब हो जाए और अल्लाह नहीं चाह रहा है कलिमा नसीब हो। अल्लाह फरमा देते हैं, इन्नक ला तहदी मन अहबबता वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, आप जिसे चाहें हिदायत मिल जाए नहीं हो सकता, अल्लाह जिसे चाहे उसे हिदायत मिलेगी। तो आप बताएं, हिदायत नबी चाह रहा है लेकिन अल्लाह नहीं चाह रहे हैं, बच्चे को बचाना नबी चाह रहा है लेकिन अल्लाह नहीं चाह रहे हैं। तो मालूम हुआ, इतनी बड़ी ज़ात जहाँ पर नबियों की चाहत भी नहीं चलती है, तो उस ज़ात से हम मोहब्बत ना करें, उस अल्लाह से हम दूर भागें। तो हमारी ज़िंदगी में जो कुछ हो रहा है अल्लाह चाहने से ही हो रहा है कि वो उसकी मर्ज़ी है तो वो वैसा कर रहा है, हमारी चाहतें कब पूरी होंगी? और अपनी चाहतों से चलने वाला दुनिया की चंद रोज़ा ज़िंदगी में चल जाएगा लेकिन आखिरत की ज़िंदगी में नहीं चलेगा। उलमा ने लिखा है, अल्लाह ताला से मोहब्बत करने वालों की ज़िंदगियाँ और उनके किस्से जब बंदा पढ़ता है, सुनता है, तो एहसास होगा कि मोहब्बत हम करते थे या मोहब्बत अल्लाह के वो बंदे करते हैं जो दुनिया से चले गए। अल्लाह के वलियों को और महबूबों को देखना, उनकी सोहबत में बैठना, उनके जैसा बनने की कोशिश करना, उसकी ऐसी मिसाल है। अगर हमें अपने बेटे से मोहब्बत है तो हमारे बेटे के जैसा किसी का बच्चा दिखा, सेम हमारे बच्चे के जैसा दिख रहा है, तो इंसान के दिल में मोहब्बत पैदा होती है, मेरे बेटे के जैसा दिख रहा है। तो जैसे अपने बेटे से मोहब्बत, बेटे का जैसा दिखने वाले से भी मोहब्बत, ऐसे ही अल्लाह को अपने हबीब से मोहब्बत, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जैसा दिखने वाले से भी मोहब्बत। ये जैसा दिखना ये अल्लाह को, अल्लाह की मोहब्बत को खींचने का ज़रिया है। तो बस उम्मत से ये कहा जा रहा है कि मोहम्मद के जैसे दिखने वाले बन जाओ, अल्लाह की मोहब्बत मिलती जाएगी। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में लिखा है, एक मरतबा बैठे हुए दीनार और दिरहम दो रहे थे, सोने चांदी के सिक्के थे, उसे धो रही थी, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, आयशा इन दिरहमों से मोहब्बत पैदा हो गई, सोने चांदी की मोहब्बत पैदा हो गई कि इसे धो रही हो, ये क्यों पूछा? उसे समझने के लिए हम देखें, बचपन में हमारे साथ ऐसा हुआ कि चाचा ने, ताया ने, वालिद ने हमें ईदी दिया और किसी को कड़क नोट मिली और किसी को सादी नोट मिली, तो कड़क नोट वाला फ़ख्र करता, मुझे कड़क नोट मिली है। अब जो बच्चे को कड़क नोट नहीं मिली वो क्या करता? उसे प्रेस करके कड़क करने की कोशिश करता। बचपन में हमने किया है, पता नहीं अब के बच्चों को आरबीआई डायरेक्ट कड़क नोट देती होगी तो इस वास्ते उन्हें इस्त्री करने की ज़रूरत ना पड़ती होगी, या इस्त्री की तरफ से ही कड़क नोट मिलती होगी। स्त्री हिंदी में औरत को बोलते हैं, स्त्री की तरफ से ही मिलती होगी। तो कड़क नोट करने की कोशिश करता है प्रेस करके। तो क्यों? पैसे से मोहब्बत है, कड़क है तो फ़ख्र है। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा सोने चांदी के दिरहम धो रही हैं, तो नबी ने पूछा इसकी मोहब्बत है? तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने क्या फ़रमाया, या रसूलल्लाह सोने चांदी के दिरहम दिनार से मोहब्बत नहीं है, दरअसल आपने ये फरमाया कि जब मुसलमान सदक़ा देता है किसी गरीब को, तो ये पैसे गरीब के हाथ में जाने से पहले अल्लाह के हाथ में जाते हैं, फिर गरीब के हाथ में पहुंचते हैं। तो मुझे ख़्याल हुआ अल्लाह पाक हैं, पाकीज़ा हैं, और इन दिनार और दिरहम पे मैल लगा हुआ है, तो मैं सदक़ा देते हुए ये सोच रही हूँ कि ये सदक़े के पैसे गरीब के हाथ में जाने से पहले अल्लाह के हाथ में जाते हैं, ये पाक साफ होकर अल्लाह के हाथ में जाएं फिर गरीब के हाथ में जाएं। यहाँ उलमा क्या लिखते हैं,
वो अल्लाह के हाथ में सदक़े के पैसे जाना एक मानवी चीज़ है, हकीकत में दिखता नहीं कि अल्लाह का हाथ कहाँ आ रहा है, एक तसव्वुर करने की चीज़ है कि बंदे को तरगीब देना मकसद है कि सदका देते हुए भी ये सोचो कि तुम्हारा पैसा ज़ाया नहीं हो रहा है बल्कि अल्लाह के खाते में जमा हो रहा है, तो भी एहसास ये है कि मेरा पैसा साफ़ सुथरा होकर अल्लाह के दरबार में जाए। तो हमारी नमाज, हमारा रोज़ा, हमारी ज़कात, हमारा हज, हमारा कुरान, हमारी तिजारत, हमारे मामलात, हमारे अखलाक, ये जब अल्लाह के दरबार में डायरेक्ट पहुँचते हैं, किसी गरीब के हाथ में जाके नहीं पहुँचते, सदका गरीब के हाथ में जाता है, ये आमाल तो डायरेक्ट अल्लाह के पास पहुँचते हैं, तो इन्हें कितना पाक साफ करके भेजना चाहिए। हमारी नमाज उतनी पाकीज़ा है, हमारे मामलात इतने पाकीज़ा हैं कि अल्लाह के दरबार में जाएं तो पाक साफ होकर अल्लाह उससे खुश हो जाए। तो ये तसव्वुर दिया कि जो भी कर रहे हो अल्लाह की मोहब्बत सामने रखो कि उसके दरबार में ये आमाल पेश होने वाले हैं। अब तो हाल ये है कि लोग बैंक में फिक्स्ड डिपॉजिट करते हैं, बैंक में कोई इंश्योरेंस लेते हैं बैंक से, और कोई बैंक की इंटरेस्ट वाली स्कीम लेते हैं और ये सोचते हैं कि जो इंटरेस्ट आएगा वो सदका कर देंगे। सदका करने की नीयत से लोन लेना, सदका करने की, गरीबों की मदद करने की नीयत से इंटरेस्ट लेना, ये कौन सी नेकी की बात है? इसका मतलब तो ये हुआ किसी मालदार के घर से चोरी इस नीयत से कर रहा है, महल्ले के गरीबों को खाना खिलाऊंगा। महल्ले के गरीबों को खाना खिलाने के लिए चोरी करना जायज़ हो जाएगा? गरीबों से इतनी मोहब्बत के मालदारों को लूट लिया जाए? फिर इससे तो नक्सलाइट ही ज़्यादा अच्छे थे, फिर तो वो भी तो यही कर रहे थे, फिर क्यों वो हुकूमत की नज़र में बागी बन गए? वो भी तो मालदार ही को लूट के गरीबों को खिला रहे थे। पता चला नेकी जहाँ पर करने अच्छा है, नेकी करने का तरीका, नेकी करने का रास्ता भी अच्छा होना चाहिए। उलमा ने लिखा है अल्लाह ताला की मोहब्बत बंदे के अंदर ऐसी होनी चाहिए गोया कि मैं तन्हा नहीं हूँ, मेरे साथ अल्लाह हैं, उसके होने का एहसास हमेशा होना। हमारे तेलंगाना के एक बड़े बुज़ुर्ग गुज़रे हैं, हज़रत मौलाना ग़ुलाम सूफ़ी साहब रहमतुल्लाहि अलैह, उनके मुतालिक लिखा है, हज़रत फरमाते हैं, हज़रत मौलाना शाह जमालुर्रहमान साहब दामत बरकातुहुम, कभी किसी बंदे ने कहा कि हज़रत आप अकेले हैं, मैं आपके साथ हो जाता हूँ, तो हज़रत गुस्से से फरमाते, तुमने कैसे समझ लिया कि मैं अकेला हूँ? कौन मुसलमान है जो अकेला रहता है? हर एक के साथ अल्लाह होते हैं, हर एक के साथ अल्लाह होते हैं, इंसान कभी तन्हा नहीं होता है। तो ये एहसास कि मेरे साथ अल्लाह है जब इंसान को पैदा होगा, तो फिर काउंटर पे बैठकर जब धोखा दे रहा है और झूठ बोलकर पैसे ले रहा है तो बाजू अल्लाह है मेरे साथ, ये एहसास जब होगा तो आदमी झूठ बोलेगा? एक सीसीटीवी कैमरे क्या लग गए तो आदमी उससे छुपाकर चोरी करता है। अल्लाह ने सीसीटीवी कैमरों से बड़े दो फरिश्ते पैदा होने से लगा के रखे हैं जो हर काम कैच कर रहे हैं और नोट कर रहे हैं, और ये पूरी फिल्म जो बन रही है कल क़ियामत के दिन पूरी दुनिया के सामने स्क्रीन पर डालकर दिखाई जाएगी। तो फिर इंसान को सीसीटीवी के कैमरों का जैसा डर है, वैसा अगर किरामन कातिबीन का डर आ जाए कि ये फिल्म भी बन रही है, किसी दिन ये फिल्म क़ियामत के दिन रिलीज़ होगी, हर बंदे की फिल्म बन रही है, तो फिर कौन इंसान है जो जिना करने के लिए जाएगा, शराब पीने के लिए जाएगा, तन्हाई में गुनाह करने का मौका तलाश करेगा? और क्या ये अफसोस की बात नहीं है कि बंदा सीसीटीवी कैमरे से डर रहा है, खुदा से नहीं डर रहा है, फरिश्तों से नहीं डर रहा है? इतना गया गुजरा ईमान हो गया, मुकद्दस ज़ात जो खालिक और मालिक है उसका खौफ इंसान के अंदर नहीं है। उलमा ने मिसालों से समझाया कि बंदे को अल्लाह की मोहब्बत बंदों से सीखना चाहिए, कि एक बंदा किसी बंदे से मोहब्बत करता है, कितना टूट कर मोहब्बत करता है, तो अल्लाह से कितनी मोहब्बत होनी चाहिए। चुनांचे देखिए, हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाहि अलैह भी थे, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ख़ास शागिर्द हैं हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाहि अलैह। 120 सहाबा से आपकी मुलाकात है। तो हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाहि अलैह एक मरतबा रास्ते से जा रहे थे, उस वक्त खिलाफत का मसला चल रहा था, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खलीफ़ा हैं,
उधर हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला खलीफ़ा हैं और मुसलमानों में एक ही खलीफ़ा होता और होना चाहिए। तो दोनों में जब इख्तलाफ हो गया, इराक़ की खिलाफत हज़रत अली के पास है रज़ी अल्लाह तआला, मुल्क शाम की खिलाफत, स्पेन की खिलाफत वो हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला के पास है। तो उस ज़माने का सबसे बड़ा आशिक़ जिसे मजनू के नाम से जाना जाता है, लैला मजनू के किस्से मशहूर हैं, तो वो मजनू रास्ते में दिखा। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने उस मजनू से पूछा कि खिलाफत किसको मिलना चाहिए, हज़रत अली को या हज़रत मुआविया को? तो मजनू कहने लगा, अपनी लैला की मोहब्बत में इतना दीवाना था, वो कहने लगा खिलाफत ना हज़रत अली को मिलना चाहिए ना हज़रत मुआविया को मिलना चाहिए, खिलाफत मेरी लैला को मिलना चाहिए। यूँ समझो कि कौन सी पार्टी जीतना, ना ये पार्टी जीतना ना वो पार्टी जीतना, बस मेरा महबूब जीतना। उसको इतना धुन था कि वो क्या बोल रहा है ये भी नहीं समझ में आ रहा था। हालांकि खिलाफत किसी औरत को नहीं मिलती है, वो बहुत बड़ा बोझ है, औरत उसे बर्दाश्त नहीं कर सकती, लेकिन उसे लैला की मोहब्बत इतनी थी। उस वक्त वो क्या जवाब दे रहा है उसे खुद समझ में नहीं आया। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने उस वक्त उससे कहा, तू दीवाना है, अंत मजनून। हालांकि उसका नाम कैस था, कैस उसका नाम है, लेकिन हज़रत हसन बसरी ने उस वक्त उसे दीवाना कहा, तो वही लकब आज तक पूरी दुनिया में चल रहा है, लैला मजनू। मजनू उसका नाम नहीं है, कैस उसका नाम है, लेकिन दीवानी दीवानापन के दर्जे तक उसने लैला से मोहब्बत किया, वहाँ से वो मजनू के नाम से ही मशहूर हुआ। एक मरतबा ऐसा हुआ कि इतनी मोहब्बत उस ज़माने में वो अपनी लैला से करने लगा कि लोग इसके माँ बाप को आके बोलने लगे, तुम्हें शर्म नहीं आ रही है, तुम्हारा बेटा ऐसी हरकतें कर रहा है, फलां लड़की के पीछे इतना दीवाना बन गया है। तो बाप बेचारा बदनामी बर्दाश्त नहीं कर सका, बेटे को बुलाया, सफ़र का इंतज़ाम किया, काबतुल्ला ले गया। वहाँ काबे का तवाफ़ होने के बाद बेटे से कहा, खुदा के वास्ते आज काबे का गिलाफ पकड़ के अल्लाह से दुआ मांग ले कि अल्लाह मेरे दिल से लैला की मोहब्बत निकाल दे, मेरे दिल से लैला की मोहब्बत निकाल दे। जब वो काबे के गिलाफ पकड़ के दुआ मांगने लगा तो उसने दो शेर में दुआ मांगी। पहला शेर क्या है, इलाही तुबतु मिन कुल्ली मासिन, अल्लाह मैं हर गुनाह से तौबा करता हूँ, वलाकिन अनहुब्बु लैला ला अतूबु, लेकिन लैला की मोहब्बत से तौबा नहीं करता हूँ। अब जाहिर सी बात है बाप भी साथ है, काबे का गिलाफ पकड़ के कह रहा है। बाप ने गुस्से से देखा, बदनसीब यहाँ आकर भी मौला को छोड़कर लैला की मोहब्बत मांग रहा है, काबे के पास गिलाफ पकड़ कर भी लैला मौला को छोड़कर लैला की मोहब्बत मांग रहा है। तो जब उसने गुस्से से देखा बाप ने, तो अगला शेर उसने कहा, इलाही ला तस्लुबनी हुब्बहा अबदा, अल्लाह मेरे दिल से लैला की मोहब्बत कभी ख़त्म न करना, वयरहमुल्लाहु अब्दन काल आमीना, और जो मेरी दुआ पर आमीन कहे अल्लाह उसे जन्नत नसीब करना। और कोने बाजू खुद वालिद मोहतरम है, और जो मेरी दुआ पर आमीन कहे उसे जन्नत नसीब करना। इतनी ज़्यादा मोहब्बत एक इंसान को इंसान से है, हालांकि उसकी ज़िंदगी में लैला नहीं मिली, उसकी लैला से शादी नहीं हुई, ना खुदा मिला ना विसाले सनम, ना इधर के रहे ना उधर के रहे, ना दुनिया में वो अपने महबूब को पा सका ना आखिरत में महबूब को पा सका, ना खुदा मिला ना विसाले सनम, ना इधर के रहे ना उधर के रहे। उलमा लिखते हैं, जब एक बंदे को एक बंदे से इतनी मोहब्बत हो सकती है कि काबे के गिलाफ पकड़ कर भी वो गलत मोहब्बत मांग रहा है, तो एक बंदे को मौला से कैसी मोहब्बत होनी चाहिए? दिल चाहने वाला है लेकिन सही रुख पर चले, गलत रुख पर चलेगा तो फिर नतीजा क्या होगा, बदनामी के सिवा कुछ नहीं मिलेगा। नतीजा ये होगा बदनामी के सिवा कुछ नहीं मिलेगा। किसी ने समझाया उसे, इश्क के बीमार हज़ार बैठे हैं, इश्क के बीमार हज़ार बैठे हैं, लाखों चले गए और लाखों तैयार बैठे हैं। इश्क के पीछे तालीम बर्बाद, लड़की के पीछे ज़िंदगी बर्बाद, फिर भी कहते हैं मौल साहब दुआ करो, बेरोज़गार बैठे हैं। मौल साहब से कहेंगे बेरोज़गार बैठे हैं, ज़िंदगी बर्बाद कर ली, एजुकेशन बर्बाद कर लिया, घर बर्बाद कर लिया, ख़ानदान उजाड़ दिया,
कितनी लड़कियां वो हैं जो समाज के नाम पर कलंक और धब्बा हैं, कितनी बेटियां वो हैं मुसलमान बुर्का पहनी हुई, हिजाब और निकाब पहनी हुई, ट्रेन में कहीं पर नॉन मुस्लिम के साथ बैठी हुई हैं, किसी पार्क में नॉन मुस्लिम के साथ बैठी हुई हैं, किसी होटल में नॉन मुस्लिम के साथ मजाक चल रहा है, बुर्का पहनी हुई हैं और झाड़ के नीचे बैठ के ग्रुप ग्रुप बनाकर सिगरेट पी रही हैं, शादी रिश्ता तय होने के बाद भी किसी गैर के साथ भाग रही हैं, तो आप बताइए ये सब नाजायज़ मोहब्बत के ही तो नतीजे हैं। इसी रुख को सही करना है कि इंसान कोई जानवर नहीं है कि किसी को पसंद नहीं करता, किसी को लाइक नहीं करता, किसी को मोहब्बत नहीं करता। इंसान बना ही उन्स से है, उन्स कहते हैं चाहने को। अल्लाह के नबी ने भी फरमाया ला खैरा फी मन ला यालफ वला यूलफ, उस मोमिन के अंदर कोई भलाई नहीं है, ना वो किसी को चाहता है ना उसको कोई चाहता है, वो कोई भला इंसान ही नहीं है। चाहते इंसान के अंदर अल्लाह ने रखी हैं, लेकिन चाहने का रुख सही होना चाहिए और वह रुख है सिर्फ अल्लाह की ज़ात। उलमा ने लिखा है ये मजनू लैला से इतनी मोहब्बत करता था कि एक मर्तबा किसी ने देखा कि लैला के गली का कुत्ता उसके सामने से गुजरा तो वो लैला के गली के कुत्ते के पांव चूमने लगा। किसी ने कहा कि ये कुत्ता है लैला नहीं है, तो उसने कहा जानता हूँ ये कुत्ता है लेकिन मामूली कुत्ता नहीं है, मेरे लैला के गली का कुत्ता है। मेरी लैला अपने गली में जाते हुए जहाँ अपनी लैला का कदम पड़ा होगा वहाँ पर इस कुत्ते का भी कदम पड़ा होगा, इस वास्ते मैं इसे चूम रहा हूँ। एक इंसान को इंसान से इतनी मोहब्बत, ऐसी मोहब्बत की मिसालें आज का इंसान कायम नहीं कर सकता। लेकिन बताना यह है कि अगर इंसान सही रुख पे मोहब्बत किया तो वो उसके अल्लाह के लिए जान देने के लिए तैयार, शहीद होने के लिए तैयार। इसी वास्ते आज की मिसालें देख लो, एक साल से फलस्तीन पर जुल्म हो रहा है, मासूम बच्चे शहीद हो रहे हैं, बूढ़े और बेकसूर औरतें शहीद हो रही हैं, एक साल से जनाजे पड़े जा रहे हैं, दुनिया के ममालिक से ये दरख्वास्त और अपील आ रही है कि हम दफन करते करते थक गए, कफन कम पड़ गए, अब हमें राशन के साथ कफन का भी इंतज़ाम करो, हमारे पास कफनाने और दफनाने के लिए कफन का कपड़ा भी नहीं है। इतना जुल्म आज किसी ने देखा है? तारीख की किताबों में आपने पढ़ा या फिल्मों में देखा या सुना होगा, लेकिन जो फलस्तीन पर आंखों देखा एक साल से जो जुल्म हो रहा है, 7 अक्टूबर से लेकर 2023, 7 अक्टूबर 2024, एक साल ख़त्म हो गया, दूसरा साल शुरू हो चुका है, इस एक साल से होने वाले मजालिम, मासूम बच्चे मलबे के नीचे दबे हुए तीन दिन से बिलक रहे हैं, औरतें मलबे के नीचे से दबी हुई जब उन्हें खींच कर निकाला जाता है, वो मासूम वो बेकसूर औरत कहती है मुझे थोड़ा आहिस्ता से निकालो, मैं तुम्हारी बहन हूँ, कहीं मेरा निकाब चेहरे से ना हट जाए। वो रात में सोती भी हैं तो निकाब पहन के सोती हैं और कहती हैं कि कभी बम और बारूद गिर जाए और हम मलबे के नीचे दब जाएं, मौत भी आए हमें तो निकाब की हालत में आए, हम बेहिजाब मरना नहीं चाहती हैं। वो मासूम बच्चे अपनी वफात से पहले मैसेज लिख के मरते हैं, कागज़, 7-9 साल की बच्ची कागज़ में अरबी पे लिख के मरती है, अम्मी जान अगर मैं दुनिया से चली जाऊं तो मेरे खातिर गम न करना, मैं शहीद होकर शहीदों में शामिल हो जाऊंगी। मियां बीवी अपने एक दूसरे के से बैठ कर कहते हैं अगर आप मर गए शहीद हो गए मैं गम नहीं करूंगी, अगर मैं चली गई तो आप गम नहीं करना, शोहर मैं पहले दुनिया से शहीद हो जाता है। बीवी अपने शोहर की लाश पे खड़ी होकर कहती है आप मुझसे हर नेकी में आगे थे, शहीद होने में भी आप मुझसे आगे हो गए, और मैं अपने बेटों को शहीद करके तुमसे आ मिलूंगी। ये उनके जज्बे हैं। आप उठाकर देख लो अल जजायर की रिपोर्ट और उसके वीडियोस, बाजू चारों तरफ से खंडरात और उस मलबे के नीचे हजारों इंसान दफन हैं, लेकिन वहाँ के मासूम बच्चे औरतें खीमा बनाकर उसी मलबे के अंदर कुरान मजीद की तिलावत में मसरूफ रहते हैं, उसी मलबे पे खड़े होकर वो नमाज फज्र अदा करते हैं, उसी मलबे के नीचे खड़े होकर वो तहज्जुद की नमाज अदा करते हैं,
वहाँ के मासूम बच्चों का कुरान की तिलावत ख़त्म नहीं होती है, वहाँ की औरतों का पर्दा नहीं हटता है, वो अगर फुटपाथ पे बैठकर उन मुजाहिदों और उन मासूम बच्चों के खातिर रोटियाँ बनाती हैं तो भी हिजाब के साथ वो रोटियाँ बनाती हैं, और एक मासूम बच्चा वो रोते हुए बिलखते हुए अल्लाह से दुआ करता है कि अल्लाह जब हम तेरे सामने आएंगे, तेरे हबीब से हम शिकायत करेंगे कि आपकी उम्मत ने हमें सहारा नहीं दिया है। ये मंजर देखने के बाद भी इंसान को खौफ नहीं होगा कि आज एक इंसान इतना जुल्म कर सकता है, अल्लाह अगर अजाब देने पे आ जाए तो कितना सख्त अजाब देगा जालिमों, गुनहगारों को अल्लाह कितना सख्त पकड़ेंगे। ये मंजर देखने के बाद भी उन मासूम बच्चों का जज्बा हमारे बच्चों में पैदा हो सकता है, उन ख्वातीन का जज्बा हिजाब का, अमानत का, अपनी इज्जत की हिफाजत का आज की बेटियों में पैदा हो सकता है जो किसी गैर के साथ बाइक में पीछे बैठ के जाती हों, किसी होटल में अय्याशी करती हों, किसी ओयो होटल में वो पकड़ी जाती हों, तो फिर इन मुसलमान बेटियां जो मुसलमान समाज के नाम पर कलंक बन रही हैं, वो मासूम, वो बेकसूर, वो मज़लूम बेटियाँ कल अल्लाह के दरबार में हाजिर होंगी। एक साल से हमने अपनों को शहीद किया लेकिन हमने अपने ईमान का सौदा नहीं किया, हमने अपनी हया और पर्दा का सौदा नहीं किया, हमने कभी नहीं कहा कि हम ईमान छोड़ देंगे, यहूदी बन जाएंगे, यहूदियों का बिस्तर बन जाएंगे, यहूदी बच्चे जन्म देने के लिए तैयार हो जाएंगे। हम अपनों को कटते देखा, अपनों को दफन किया, अपनों के साथ हमने ईद उल फितर की नमाज भी अपनों से बिछड़कर तन्हा गुजारी, ईद उल अज़हा की नमाज भी हमने अपनों को जुदा करके ईद उल फितर की नमाज के साथ जनाजे की नमाज भी हमने पढ़ी है, उसके बावजूद कभी हमारी बेटियां बेहया नहीं हुई, कभी हमारे बच्चे यहूदी नहीं बने, कभी हमारी लड़कियां गैरों के साथ नहीं भागी। और आज उम्मत की बेटियां जिन्हें मज़े के साथ माँ बाप और फैमिली और सब कुछ मिल रहा है, उसके बावजूद भी पूरे ख़ानदान को बदनाम करके वो गैरों के साथ जा रही हों, तो फिर बताइए क्या क़यामत के दिन ये गिरेबान नहीं पकड़ेंगी? खुदा, अल्लाह, सहाबा, सहाबियात, उन सबको मुंह दिखाना तो बात की बात है, उस लायक ही नहीं है कि हम उन पाकिजा शख्सियतों को मुंह दिखा सकें। आज के फलस्तीन के बच्चों को भी आज का मुसलमान, हिंदुस्तान का मुसलमान मुंह दिखाने के काबिल नहीं है। कितनी बार नहीं कहा गया कोल्ड ड्रिंक्स छोड़ दो, कितनी बार नहीं कहा गया इसराइली प्रोडक्ट्स छोड़ दो, कितनी बार नहीं कहा गया कि अपनी रात की तन्हाइयों के गुनाहों से बचाओ, कितनी बार नहीं कहा गया दो रकात पढ़ के फलस्तीन के मुसलमानों के लिए दो आंसू बहा दो, कितनी बार नहीं कहा गया वो फलस्तीन के मासूम बच्चे इन हालात में भी कुरान की तिलावत नहीं छोड़े, अपने मकतब को आबाद कर दो, अपने बच्चों की दीनी तालीम की फिक्र करो। 2023 की रिपोर्ट है ये जो शाय हुई 2023 की, 2019 में हालात शुरू होने से पहले वहाँ फलस्तीन में 1670 हाफिज लड़के लड़कियाँ ख़वातीन बच्चियाँ इन सब का जलसा मुनाकिद किया गया, जिसमें 80 साल की औरत से लेकर 7 साल की बच्ची एक बैठक में कुरान सुनाती है, 80 साल की उम्र से लेकर 7 साल की बच्ची एक बैठक में कुरान सुना रही है, एक नौजवान जोड़ा एक बैठक में कुरान सुनाने के लिए बैठा, डिलीवरी से है औरत, और एक बैठक में सुबह से सुनाना शुरू की, नाश्ता नहीं की, दोपहर का नहीं खाई, और शाम होते होते चक्कर आ गई, बेहोश हो गई, हॉस्पिटल मुंतकिल हुए, ग्लूकोज चढ़ने के बाद हॉस्पिटल की बेड पे बैठे बैठे उसने कुरान मजीद मुकम्मल किया। वो मोहब्बत कुरान से, वो शगफ कुरान का, वो लगाव कुरान से, महसूस ही नहीं होता कि ये वो कौम है जिनके अपने जिंदा कम हैं और दफन ज़्यादा हो गए हैं, ये वो कौम है जो माँ बाप से बिछड़ गए, ये वो कौम है जो अब घर बार सब कुछ उजाड़ चुके हैं, लेकिन फिर भी कुरान सीनों से लगा है, सुन्नतें ज़िंदगी में हैं, हया और हिजाब ज़िंदगी में है, तो फिर वो कौम हुज्जत नहीं बनेगी आज की इस कौम के वास्ते जिसके हर बच्चे के हाथ में फिल्म थिएटर है, जिसका हर नौजवान रात को सोते हुए गंदी फिल्में और तस्वीरें देख के सोता है, जिसके हर नौजवान का फरिश्ता उसकी नेकियाँ कम लिखता है, गुनाह ज़्यादा लिखता है, जिसे फजर की नमाज नसीब नहीं है, जिसे अल्लाह की सुन्नतों, नबी की सुन्नतों वाली ज़िंदगी नसीब नहीं है, तो वह कौम हुज्जत नहीं बनेगी। मोहब्बत अल्लाह ताला से इन गुजरे हुए लोगों ने जो करके दिखाई है, तो जब मजनू ने लैला के गली के कुत्ते से मोहब्बत किया, उसके पैर चूमने लगा, तो किसी ने कहा कि ये लैला नहीं है, ये लैला के गली का कुत्ता है, तो उसने जवाब दिया
कि जहाँ लैला के कदम पड़े होंगे वहाँ इस कुत्ते के भी कदम पड़े होंगे, इस वास्ते मोहब्बत कर रहा हूँ। और लैला की गली में चले जाता, दरो दीवार से मोहब्बत करने लगता, दीवारों को चूमने लगता। तो जब उसे किसी ने ताना दिया तो उसने क्या कहा, अतूफ वाला जिदारी लैला उकब्बिल उजल जिदारी वजल जिदारी वमा हुब्बुद दियारी शगफना कल्बी वलाकिन हुब्बु मन सकनत दियारा। मैं लैला की गली का चक्कर लगाता हूँ और इस दीवार को चूमता हूँ, उस दीवार को चूमता हूँ, मुझे दीवारों से मोहब्बत नहीं है, वलाकिन हुब्बु मन सकनत दियारा, मुझे उससे मोहब्बत है जो दीवारों के पीछे रहता है। दीवारों से पीछे रहने वाली ज़ात से मोहब्बत है तो दीवार को चूम रहा है, अल्लाह से मोहब्बत है तो अल्लाह वालों से मोहब्बत, अल्लाह से मोहब्बत है तो नेक आमाल से मोहब्बत, गुनाहों को छोड़ना, नफ़रतों वाली ज़िंदगी छोड़ना। जब इसके किस्से मशहूर हो गए तो उस वक्त के बादशाह को ख़याल आया, आखिर ये लैला मजनू की मोहब्बत कैसी है कि मैं भी बुला के देखूँ वो लैला कितनी खूबसूरत है जिसके लिए मजनू इतना मारा मारा फिर रहा है। तो बादशाह ने एक दिन लैला को अपने दरबार में बुलाया, बुला के देखा तो लैला काली कलौटी है, खूबसूरत नहीं है, कोई कशिश नहीं है। और अजीब बात यह है, अरबी में लैलतुन के माने आते हैं रात, लैलतुन के माने आते हैं रात, उसे लैला इस वास्ते कहा गया रात जैसी काली होती है वो भी उतनी काली थी, उसकी मोहब्बत में है। तो बादशाह ने देख के कहा, मैं तो समझता था कि हूर परी होगी जिसके खातिर इतना दीवाना बना फिर रहा है, तुम में तो कोई ऐसी खूबसूरती है ही नहीं कि भाई तुमसे मोहब्बत किया जाए। तो लैला ने जब यह सुना तो उसने कहा, अस दीगर खूबा तू अफजू नेस्ती। बादशाह ने कहा, दूसरी औरतों से इतना ज़्यादा खूबसूरत तो नहीं है कि मजनू इतना दीवाना बना फिर रहा है तेरा। तो लैला ने कहा, गुफ्त खामोश चूँ तू मजनू नेस्ती। बादशाह से कहने लगी, खामोश हो जाओ, मोहब्बत करने के लिए, पसंद करने के लिए अपनी बादशाहत की आंखों से मत देखो, मजनू की आंखों से देखो, फिर मेरे अंदर क्या खूबियाँ मालूम होंगी। मोहब्बत करने के लिए मोहब्बत वाली आंखें चाहिए तो तुम्हें मेरी अच्छाइयाँ नज़र आएंगी, अब बादशाह बन के देख रहे हो तो मुझ में क्या खूबी कहाँ से नज़र आएगी। तो अब अगर हमें अल्लाह से मोहब्बत करना है, बंदा बनकर देखो, बंदगी की आंखें लगाकर देखो, उम्मती बनकर देखो, तो फिर नज़र आएगा कि हमारा रसूल हमारे लिए कितनी कुर्बानियाँ दिया है, अल्लाह हमारे साथ कितने एहसानात के मामले करते हैं। रात के 3 बजे तक गुनाह करके सोने वाले नौजवान को सुबह गर्म नाश्ता देते हैं, रात के 3 बजे तक बदकारी करके सोने वाली औरत को भी अल्लाह इज्जत के साथ ज़िंदगी गुजारने का मौका देते हैं। इसी वास्ते किसी बुज़ुर्ग ने बड़े सोने से लिखने वाली बात फरमाई, अगर तुम्हारी कोई तारीफ़ कर रहा है, माशाल्लाह अच्छा आदमी है, अच्छा इंसान है, तो अल्लाह का शुक्र अदा करो, वो तुम्हारी तारीफ़ नहीं कर रहा है, अल्लाह की सत्तारी की तारीफ़ कर रहा है। उसने जो चादर ढांग के रखी है हम पर, उसकी तारीफ़ हो रही है। वो सत्तारी की चादर हटा देता तो कोई हमें सलाम भी नहीं करता। हमने तन्हाइयों में जो गुनाह किए हैं उसके बावजूद पब्लिक में आने के बाद पब्लिक जो तारीफ़ करती है, एक दूसरे को अच्छा समझती है, वो अच्छा समझना खुद के अच्छा होने की वजह से नहीं है, वो अल्लाह की सत्तारी की तारीफ़ है। उसने हम पे पर्दा डाला तो हम दूसरों को अच्छे दिख रहे हैं, वो पर्दा अगर वो हमसे हटा देगा तो फिर कोई किसी को अच्छा देखा नहीं देखेगा। तो अब इस वक्त मुसलमान बादशाहों से, ज़मीनों से, लीडरों से, दोस्तों से, नाजायज़ ताल्लुकात से, माल दौलत से मोहब्बत इतनी बैठी है, हलाल कमा रहा, हराम कमा रहा, ज़मीन हड़प रहा, कब्ज़े कर रहा, धोखा दे रहा, स्कीम्स चला रहा है, इतना प्रॉफिट दूंगा, बिजनेस में इन्वेस्टमेंट के नाम पे ले रहा है, मंथली 1 लाख रुपए दे दो, मंथली तुम्हें 5,000-3,000 रुपए दे देंगे, हलाल हराम की तमीज़ के बगैर कमा रहा है। जो दौलत अल्लाह की मासियत के साथ आती है वो घर में मुसीबत लाती है, राहत नहीं लाती है। जो दौलत अल्लाह की नाफरमानी के साथ आती है घर में मुसीबत लाती है, राहत और सुकून नहीं लाती है। तो हमें अल्लाह की तरफ लौटना, उसकी नेमतों का एहसास पैदा करना, तौबा और इस्तिग़फ़ार करना। इस वक्त हिंदुस्तान के मुसलमान अपनी बदअमली की वजह से दुश्मन की नज़र में सांप बिच्छू से ज़्यादा जहरीले बने हुए हैं,
जहाँ सांप दिखा मार दो, जहाँ बिच्छू दिखा मार दो, अपनी बदअमली की वजह से दुश्मन की नज़र में सांप बिच्छू बना हुआ है, जहाँ दिखा मॉब लिंचिंग कर दो, जहाँ देखा जेएसआर के नारे लगाकर टॉर्चर कर दो, स्कूल में, ऑफिस में, मार्केट में, हर जगह पर ये जो जुल्म हो रहा है, ये जुल्म अपनी बदअमली की वजह से है। जब तक तौबा नहीं करेगा, अल्लाह की तरफ रुजू नहीं करेगा, सुन्नतों वाली ज़िंदगी नहीं गुजारेगा, हलाल हराम की तमीज़ नहीं होगी और ख़वातीन में पर्दा और इज़्ज़त और हया की हिफाजत नहीं होगी, उस वक्त तक ये जहर ख़त्म नहीं होगा। अल्लाह की मोहब्बत के बग़ैर बंदों की मोहब्बत नसीब नहीं होगी। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला हम सब को अपनी मोहब्बत नसीब फरमाए, गुनाहों से सच्ची तौबा नसीब फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।